गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। और गाइस अभी बज रहे हैं सुबह और सुबह के हो रहे हैं अभी 5:15। सो अभी हम थोड़ी देर में बनाएंगे नाश्ता बनाएंगे हम क्या कहते हैं उसको, मैगी। सो चलिए अब मैगी कैसे बनाएंगे हम दिखाते हैं आपको। एक छोटा सा ही ब्लॉग होने वाला है, सो आप देखिएगा अंत तक एंड लाइक कर दीजिए वीडियो को, कमेंट और शेयर एंड सब्सक्राइब। तो गाइस अभी हम बना रहे थे अपनी मैगी एंड आप देख सकते हैं हमारे मसाला वसाला रेडी है। सो देख सकते हैं आप। अभी मसाला गाइस आप देख सकते हैं कि अभी मसाला हुआ नहीं अच्छे से, तो हम गैस की फ्लेम को थोड़ा ज़्यादा करेंगे ताकि मसाला। एंड ना मुझे मैगी बनाना बहुत पसंद है क्योंकि इसको बनाने में मज़ा आता है और खाली लोग कहते हैं कि 2 मिनट में बन जाती है, बनती है बहुत, मतलब हाय हाय बहुत टाइम में बनती है। तो तब तक हम ऐसा कर देंगे एंड हम डालेंगे मसाले कुछ। तो गाइस एंड ये डाल के मेथी हमने डाल दी और ये एक कुछ मसाला है, ये थोड़ा सा ये डालेंगे एंड जीरा तो डाल दिया एंड ये हल्दी हम थोड़ी सी डालेंगे क्योंकि जो मसाला आता है उसमें होती ही है ना। और ये नमक स्वाद अनुसार, ये लाइन बोलनी ज़रूरी होती है क्या? तो ये डाल दिया हमने नमक और जो कहा दे धनिया पाउडर, हाँ धनिया पाउडर हो गया। तो हमने सारे मसाले ऐड कर दिए हैं और लास्ट वन है ये हमारा मैगी मसाला खोल दे रही खुलो कितना है जो ला। तू डाल, मैं तब तक ऐड कर देता हूँ। दीदी जर ना जाए जब पानी तो लेके आ ना जा रहा है, वो कम गैस है। अब वही करो, तो इसका सारा क्रेडिट जाता है मुझे। उसमें पानी ऐड करेंगे। सो डाल दे दीदी पानी डालो। सब इसको अच्छे से चलाएंगे थोड़ी देर, चलाएंगे नहीं, इसमें डाल देंगे मैगी। मत डालिए, ऊपर डाल दें। हाँ, और गैस की फ्लेम को हम ज़्यादा कर देंगे। तो ज़्यादा तो करूँ, हल्दी डालो हल्दी कर रही वीडियो में। तो वीडियो बनाना जरूरी है, बन तो गई 10 ना बनी वीडियो, हाँ 10 बार बना। मेरी ऑडियंस को भी पता चले कि हम क्या कर रहे हैं गाइस, है ना। हैं ये हल्दी कम पड़ी का। मैगी एकदम अच्छी तरीके से बन चुकी है। सो यहाँ पे बन रही फूली हुई रोटियाँ। कितना खिलाए दे रही है रोटी। तो कब बना रही है? ना दिख रहा हो तो पराठा हनी कुछ तो बोलते, मेरी बेइज्जती करा दे रही है। एंड हमारी मैगी बन चुकी है, सो हमने मैगी खा ली। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर गाइस। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब एंड बाय टू ऑल ऑफ यू गाइस। अभी हम मच्छर मारने का टाइम, सो अभी हमारे यहाँ मच्छर है ना, तो क्योंकि हमारे मच्छर को नहीं मारेंगे तो कुछ भी हो सकता है। सो आई है नहीं चाहिए बहुत मच्छर मार दिया। गाइस यहाँ पर भी बहुत सारे मच्छर हैं। कौन हमें मच्छर? अरे जैसे मैं हाथ में लगा तो मच्छर भाग जाते हैं, मुझसे डरते हैं, मेरे तो मन आ रहा है।